हेलो गाइस और सब, मैं हूं रॉकी और स्वागत है आपको गाइस टेक रॉक चैनल में। तो गाइस आज आपके लिए एक टैबलेट सॉरी ये टैबलेट नहीं है, एक मोबाइल और टैबलेट के बीच का चीज़ है जिसको हम बोलते हैं फैबलेट। तो गाइस ये जो है आज ही मेरे पास जो है डिलीवरी हुआ है और डिलीवरी बॉय के सामने मैं थोड़ा सा इसको जो है खोल के यहाँ पर देखा था, लेकिन बॉक्स को जो है मैंने अभी तक ओपन नहीं किया है क्योंकि मुझे आप लोगों के लिए अनबॉक्सिंग जो है दिखाना था। तो जस्ट ऐसे ही मैंने इसको जो खोल के जो है यहाँ पर रखा था क्योंकि कुछ दिन पहले कर्नाटका के एक लड़के ने जो है फ्लिपकार्ट से एक कैमरा जो है ऑर्डर किया था और बाय डिफ़ॉल्ट वहाँ पर आपको उसको कि जो कैमरा नहीं, कैमरा का जगह में टाइल्स मिल गया और टाइल्स के साथ वारंटी कार्ड भी था। तो गाइस इसके लिए मैंने जो है सिर्फ खोल के जो है इसको देखा था और बाकी बात अनबॉक्सिंग जो है अभी मैं आपको दिखाऊंगा, इसका क्या कुछ है, इसका प्रोस और कॉन्स सब कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो गाइस वीडियो को देखते रहिए। चलिए सबसे पहले जो मैं आपके सामने यहाँ पर दिखा देता हूँ इसको बॉक्स के अंदर यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं मिल रहा है और यहाँ पर जो पैकेजिंग जो है उतना मुझे खास यहाँ पर नहीं मिला है। एक्चुअली ये पैकेजिंग जो है फ्लिपकार्ट के ऊपर मैं ब्लेम नहीं कर सकता क्योंकि पैकेजिंग जो है अलग अलग सेलर अलग अलग टाइप का जो है पैकेजिंग यहाँ पर देता है और ये वाला सेलर जो है पैकेजिंग उतना अच्छा नहीं दिया है। सिर्फ एक बक्सा के अंदर ये जो है फैबलेट जो है मुझे बॉक्स करके दे दिया है। तो सबसे पहले मैं बॉक्स का बात करूँ तो गाइस मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि इसके अंदर जो है 7 इंच का जो है फैबलेट है यहाँ पर। बाकी जो आपको मार्केट में जितना भी मोबाइल सब मिलता है उसका जो बॉक्स आपको देखने को मिलेगा यहाँ तक कि 6.3 इंच का डिस्प्ले वाला जो है मोबाइल आपको जब मिलता है उसका जो बॉक्स जो है इतना बड़ा सा बल्कि से मिलता है, लेकिन यहाँ पर जो है बॉक्स बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज़ में यहाँ पर दिया गया है। एक्चुअली मुझे तो यकीन नहीं हो रहा था कि इतना छोटा सा बॉक्स में एक 7 इंच का जो है फैबलेट यहाँ पर अंदर जो है मौजूद है। और एक्चुअली मुझे अभी तक पता नहीं है इसका अंदर जो क्या है, तो मैं आपका सामने जो है अभी इसको जो है अनबॉक्सिंग करूँगा और एक क्विक अनबॉक्सिंग होगा, रिव्यू में आपको आगे देता रहूँगा। तो चलिए सबसे पहले बॉक्स को खोलते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा यहाँ पर जो है सील है और चलिए सबसे पहले इसको जो है खोलते हैं। खोलने के पहले तो ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ बर्थडे पे हो और केक कट रहा हूँ, सच में बोल रहा हूँ गाइस। बॉक्स जो है यहाँ पर मैं कहूँगा सील बॉक्स एकदम बहुत ही अच्छे से कंपनी से जो है पैकिंग करके ये लोग लाए हैं, तो इसके लिए मुझे कोई दिक्कत नहीं खोलने में। चलिए मैंने इसको जो खोल दिया यहाँ पर। अरे यार खोल जा। बहुत ही अच्छी तरह से पैकिंग यहाँ पर किया गया है, लेकिन यार लगता है इसको जो है मुझे खोलना ही पड़ेगा, तोड़ना ही पड़ेगा। यार काटते काटते मैं थक गया, अब मैं इसको तोड़ फाड़ दूंगा क्योंकि मुझे गुस्सा आ जाता है बहुत जल्दी। सॉरी गाइस, आई एम जस्ट किडिंग। चलिए यहाँ पर बॉक्स जो है, बॉक्स को तो मैंने यहाँ पर जो है पूरा सा खोल दिया है। अब खोल के इसका जो है अंदर का कॉन्टैक्ट हम देख लेते हैं। आई होप फ्लिपकार्ट में मेरे साथ कोई चीटिंग ना किया होगा। तो वैसे इसका बॉक्स जो है यहाँ से खुलता है। खुल जा खुल जा खुल जा। तो सॉरी मैंने यहाँ पर जो इस वाला टेप को जो है यहाँ पर दिखा ही नहीं। चलिए अब ये पूरी तरह से खोलेंगे। ओ इधर भी एक टेप है यार, कितना टेप लगा कर रखा है यार। हाँ तो गाइस आप रेडी हो इसको देखने के लिए? मैं भी बहुत ही बेताब हूँ इसको देखने के लिए। ओ माय गॉड, यहाँ पर जो है फ्लिपकार्ट में मेरे साथ जो है कोई चीटिंग नहीं किया है, थैंक्स टू फ्लिपकार्ट। इसके लिए मैं फ्लिपकार्ट को थैंक यू बोलना चाहूँगा। तेरी खोल गया। तो ऐसे बॉक्स की बात करें तो यहाँ पर बॉक्स में इसका जो है कुछ यहाँ पर इसका हाईलाइट फीचर जो है यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले मैं आपको जो है इसका प्राइस यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। 21,000 रुपये का जो है इसका प्राइस यहाँ पर लिखा गया है, लेकिन हालांकि मुझे 21,000 नहीं, इससे आधा दाम में मिल गया, 10,000 में मिल गया। और कैसे मिल गया मैं वो भी आपको बताऊँगा बाद में, ठीक है। तो इसका हाईलाइट जो है कुछ फीचर यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर है एक IPS LCD फुल HD प्लस का रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले है। यहाँ पर फेस ID यहाँ पर है, फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पर है, ऑल डे बैटरी लाइफ, इसका मतलब इसमें जो है बैटरी बहुत ही बड़ा है। मैं आपको बता देता हूँ इसका 5180 mAh का जो है उसका बैटरी है इमेज है। और यहाँ पर 6.7 इंच का जो है इसका डिस्प्ले का साइज़ है और यहाँ पर
4G वोल्टी को सपोर्ट करता है। अभी पता नहीं कंपनी ने वोल्टी दिया है या नहीं दिया है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में, और जब मैं इसको इसमें जो है जियो का सिम लगा के देखूंगा क्या है ना है, ठीक है। और यहाँ पर 64 GB जो है यहाँ पर आपको इंटरनल स्टोरेज इसमें दिखाई देता है। और इसमें जो यहाँ पर स्टोरेज जो है यहाँ पर 64 GB है, और मेमोरी इसमें जो है DDR3 4 GB का दिया गया है। DDR3 दिया गया है, ये मुझे थोड़ा डिसअपॉइंटेड लगा, क्योंकि 2019 में कम से कम DDR4 देना चाहिए था। लेकिन इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो उतना हेवी नहीं है, स्नैपड्रैगन 450 है, और स्नैपड्रैगन 450 में DDR3 सपोर्ट करता है। तो ओ माय गॉड, यहाँ पर जो है डॉल्बी ऑडियो का भी यहाँ पर जो है सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। इसको मैंने देखा नहीं था अभी तक फ़िलहाल के लिए, तो अभी मेरे को ये नज़र आया है। तो इसको बॉक्स को मैं रखता हूँ साइड में, दिखाने वाला कुछ भी नहीं है। तो ये मेरे पास फ़ोन है, कैमरा को मैं थोड़ा सा घुमा देता हूँ। ऑलराइट दोस्तों, बॉक्स काउंटर के बारे में बात करें तो बॉक्स काउंटर में यहाँ पर जो है सबसे पहले यहाँ पर जो है एक बड़ा सा जो है फैबलेट यहाँ पर मेरे को मिल जाता है। और फैबलेट को देखते हैं बाद में, इसको रखते हैं पहले साइड में। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं बॉक्स काउंटर और क्या क्या जो है इसमें प्रोवाइड किया गया है लेनोवो की तरफ से। अटैच करके जो है लोग यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर एक सिम इजेक्टर टूल जो मिलता है, ये सिम इजेक्टर टूल यहाँ पर जो है, ख्याल रखते हैं इसको भी साइड में। सिम इजेक्टर टूल यहाँ पर मिलता है, आप देख सकते हो। यहाँ पर सिम इजेक्टर टूल को साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर जो है एक चार्जर दिया गया है, ऑब्वियसली चार्जर तो देगा ही। और चार्जर की जो है आउटपुट रीडिंग हम लोग थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। यहाँ पर शायद यहाँ पर मेंशन किया गया होगा, देखते हैं। ऑलराइट गाइस, एक 5V 2 एम्पियर का जो है चार्जर है यहाँ पर, और एक नॉर्मल चार्जर है। फास्ट चार्जर जो है यहाँ पर नहीं प्रोवाइड किया गया है बॉक्स में। और ये जो है फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है, मुझे ये ऑफिशियली वेबसाइट में पता चला है। लेकिन यहाँ पर बॉक्स में जो है फास्ट चार्जर उन्होंने नहीं दिया गया है। दिया होता तो बहुत ही अच्छा बढ़िया बात होता। तो इसको रख देते हैं अभी साइड में मोबाइल के इस बगल पे। और यहाँ पर जो है सबसे बढ़िया बात मुझे यहाँ पर ये लगी है, यहाँ पर जो है उन्होंने USB Type-C पोर्ट यहाँ पर दिया गया है। तो गाइस, आज के टाइम में 2019 में USB Type-C जो है सबको यूज़ करना चाहिए। आप देख सकते हो यहाँ पर USB Type-C यहाँ पर जो है वो लोग प्रोवाइड किया है, ये बहुत ही बढ़िया बात है। तो इसको भी रखते तो साइड में। अब आते हैं मेन टॉपिक पे, हमारे टैबलेट पे। और गाइस यहाँ पर सॉरी, फिर से मैंने गलती कर दिया, टैबलेट बोल दिया। और एक टैबलेट नहीं है, एक टैबलेट है। ऑलराइट गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही बड़ा जो है इसमें डिस्प्ले मिलता है। यहाँ पर मैसिव इसका जो है डिस्प्ले है, मैसिव बैटरी है इसमें। और हाथ में लेते हुए भी एकदम ही हल्का है गाइस। इसमें 6.95 इंच का जो है इसमें डिस्प्ले दिया गया है, लेकिन पकड़ने में ऐसा लग रहा है कि 6.3 इंच का या फिर 6 इंच का डिस्प्ले होगा। बहुत ही हल्का है, 290 ग्राम या फिर कितना ग्राम का इसका जो है वेट है। मैं आपको बाद में वो मेंशन कर दूंगा कुछ देर बाद। हैंडसेट का अगर मैं आपको कुछ ओवरव्यू देना चाहूँ तो मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर जो है हैंडसेट का वॉल्यूम अप डाउन की है। यहाँ पर जो है इसका पावर बटन है। और यहाँ पर जो है इसका जो है सिम इजेक्टर जो है टूल यहाँ पर सॉरी यहाँ पर सिम कार्ड स्लॉट यहाँ पर दिया गया है। सिम कार्ड स्लॉट में देख लेते क्या है। तो चलिए इसका जो चलिए आई होप इसमें जो है डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड जो है स्लॉट इसमें देना चाहिए। खुल गया, रख देते हैं यहाँ पर। ओह, बहुत ही अच्छा गाइस, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर डेडिकेटेड माइक्रो एसडी स्लॉट यहाँ पर दिया गया है, यानी कि आप 2 सिम और एक माइक्रो एसडी कार्ड जो है यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हो एक साथ में। और इसमें जो है 128 GB तक जो है यहाँ पर सपोर्ट करता है माइक्रो एसडी कार्ड, वो भी मैं लगाऊंगा। तो चलिए इसको यहाँ पर रख देते हैं। और सबसे पहले जो इसको चलिए अब इसको जब बूट कर लेते हैं। बूट करने के बाद देखेंगे इसका फिंगरप्रिंट सेंसर जो है क्या इसमें कितना फास्ट है ना है। वाह, सबसे पहले बूट करते ही यहाँ पर जो है लेनोवो लिखा गया है, आ गया है। वाह, लेनोवो लिखा गया है यहाँ पर, आ गया है यहाँ पर। और देखते हैं अभी इसमें जो है पिक्चर इसका जो है कैसा है, इसका जो है ब्राइटनेस क्वालिटी है। चलिए सबसे पहले इसको जो है मैं सेटअप कर लेता हूँ, क्विक सेटअप। तो वीडियो को थोड़ा पोस्ट करना पड़ेगा जानने में कि किस ग्रेसर में क्या आता है अचानक से। ओके गाइस, तो यहाँ पर जो है
टैब जो है यहाँ पर पूरा चालू हो गया। एक्चुअली मैं आपको बता दूँ, लेनोवो जो है इसको जो टैब नाम दिया है, टैब मुझे लग नहीं रहा है, मुझे बहुत ही मतलब ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं, एकदम परफेक्ट साइज़ मुझे लग रहा है। आप अगर ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब वीडियो देखते हो, मूवी देखते हो, तो मेरे ख्याल से ये ठीक है। बाकी तो मैं आपको बता सकता हूँ बाद में सब कुछ इसमें ट्राई करने के बाद कि क्या कैसा इसमें जो परफॉर्मेंस देता है। और यहाँ पर मुझे स्क्रीन में दिखाई दे रहा है नेटफ्लिक्स। अब आपको मैं दिखा देता हूँ, नेटफ्लिक्स दिया गया है, इसका मतलब इसमें वाइड ऑन एलो ऑन का सपोर्ट होगा। और टच रेस्पॉन्स इसका देख लेते कैसा है। ऑल राइट, टच रेस्पॉन्स इसमें जो है मुझे ठीक ठाक लगा है। और कैमरा भी थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पर। ऑल राइट दोस्तों, इसका जो है एक फुल एंड फाइनल रिव्यू जो मैं आपको बाद में दूंगा। एक दिन मुझे इसको यूज़ करना पड़ेगा। आज ही ये मेरे पास आया है, तो मैं क्विक अनबॉक्सिंग करना चाहता था आपके लिए, तो वो मैंने जो है यहाँ पर कर दिया है। और बाकी बात जो चीज़ है वो आपको मैं बाद में बता सकता हूँ। अभी जो सब कुछ ही यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर 3.5 mm जैक आपको मिल जाता है, यहाँ पर USB टाइप सी आपको मिल जाता है, यहाँ पर डॉल्बी ऑडियो का साउंड क्वालिटी का जो है यहाँ पर सपोर्ट दिया गया है। और इसका डिस्प्ले का जो क्वालिटी है वो भी मेरे को बहुत ही अच्छा लग रहा है। अभी तक कुछ भी जो है प्रॉब्लम इसमें नज़र नहीं आया है। बाकी बात तो मैं आपको रिव्यू करने के बाद ही बता पाऊँगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट।